करने के नाते मैं चारों तरफ से ये कहता हूँ कि ईवीएम से ही वोट हो। मैं भी तो चुनाव लड़ता हूँ, विधायक तो चुनाव लड़ता तभी स्पीकर हुआ, मैं चुनाव लड़ता हूँ। हमने वो 2003 के पहले का दौर देखा है। मैं स्वयं हारता था 294, इसलिए हारता था कि जनता हमको वोट नहीं करती। हमको किसी का विरोध करना इसलिए विरोध करना है, और आप जानते हो नेताजी का नाम लेना उचित नहीं समझता। वो तो ये है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने, मोदी ने, शिवराज ने कुछ कर दिया, उसका विरोध था। यदि ईवीएम से वो जीतते, राजस्थान में तो किसी ने विरोध नहीं किया, सरकार कांग्रेस की बन गई, कहाँ विरोध किया? आपके दिल्ली में उनकी आप पार्टी की बन गई सरकार, तो कहाँ विरोध किया? नहीं किया। तो मध्य प्रदेश की बात है, 18 में जब वो 109 जीत गए, हम 109 जीत गए, उनको कहना चाहिए कि नहीं, ये ईवीएम से है, इसलिए इस रिजल्ट को हम नहीं मानते, इसको गलत करो, फिर चुनाव कराओ बैलेट को। तब क्यों नहीं करोगे? मैंने सरकार जब तक चला है तब तक नहीं कहा, सरकार जब भी जब भी वो अध्यक्ष पद दे दिया बिंदु को, पृथक बिंदु का जो आंदोलन है, जो मांग है, वो धीमी पड़ जाए। किसी को जनता की कोई जरूरी मांग है तो किसी के अध्यक्ष बनने से थोड़ी कंट्रोल हो जाता है। हम अध्यक्ष हो जाए, चीफ मिनिस्टर हो जाए तो बंद हो जाएगा क्या? जनता की मांग होगी, खड़ी होगी, उसको कोई रोक नहीं सकता।